मनाफ का बाजरा विद मिक्स सीड है ये। परिंदों में प्रॉब्लम आ रही थी सांस की, जिसकी वजह से समझ नहीं आ रही थी, तो ये बाजरा जो है धो के 2-3 दफ़ा डाला, सारा ठीक हो गया निज़ाम। आप लोग भी ज़रा एहतियात करें सब, बाजरे को सारा मिक्सी अपना धो के जो है ना एक दफ़ा। बहुत कीमती टाइम है, सब कुछ है, लेकिन क्वालिटी पता नहीं कैसी आ रही है। सबसे अच्छा इस टाइम क्वालिटी का मेरे ख्याल से मनाफ का बाजरा है, उसका भी ये हाल है। चलें, गुड लक, अपना ख्याल रखिएगा। छोटी सी इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी बस, वो की। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।